कोडीन आधारित कफ सिरप के अवैध व्यापारी और तस्कर सुरक्षा एजेंसियों के रडार पर हैं। शुक्रवार सुबह उत्तर प्रदेश से लेकर गुजरात और झारखंड तक 6 शहरों में प्रवर्तन निदेशालय की टीमों ने 25 जगहों पर छापे मारे। लखनऊ, वाराणसी, जौनपुर, सहारनपुर, रांची और अहमदाबाद में ये छापे पड़े। लखनऊ के गुसाईगंज में सुशांत गोल्फ सिटी में एक आरोपी आलोक प्रताप सिंह के घर सुबह 6 बजे ही ईडी की टीम पुलिस के साथ पहुंच गई। आलोक प्रताप सिंह एसटीएफ से बर्खास्त हुआ एक कांस्टेबल है जो कोडीन कफ सिरप तस्करी में घिरा हुआ है। अधिकारियों ने उसके घर से कई संदिग्ध दस्तावेज, बैंक लेन देन की फाइल, डिजिटल उपकरण और हवाला लेन देन से जुड़े रिकॉर्ड जब्त किए। मामले में अब तक 32 से ज्यादा आरोपी गिरफ्तार हो चुके हैं।